सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका आज के इस न्यू वीडियो में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास कोई भी मोबाइल है और आपके मोबाइल में जो है आवाज़ नहीं आ रहा है, आपके मोबाइल में अचानक से आवाज़ चला गया है या आपके मोबाइल में आवाज़ जो है बहुत ही कम हो गया है, लो हो गया है, आवाज़ आता नहीं है, बहुत ही कम सुनाई देता है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 2-3 सेटिंग बताऊंगा, जिन सेटिंग को करने के बाद ये आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का वॉल्यूम अप बटन प्रेस करना है। फिर यहाँ पर सेटिंग का ये ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना और ये सारे आपको देख लेना है कि ये ऑन है या फिर नहीं। अगर कम है तो आपको ज़्यादा कर देना है, जैसे कि ये रिंगटोन वाला है तो इसको मैं ज़्यादा कर देता हूँ, इस प्रकार से कर देना। फिर सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको फिर से इस पर क्लिक करना और सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों, आप लोग जैसे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब सबसे पहले आपको यहाँ पर ये चेक कर लेना है कि साइलेंट मोड तो आपका ऑन नहीं है। अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब मोड है, आपको इस पर क्लिक करना है और उसके बाद आपका ये अगर ऑन है, इस प्रकार से अच्छे से आपको ये देखना है कि ये आपका ऑन है या फिर नहीं। अगर ये ऑन है तो इसको सिंपल सा ऑफ कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है और यहाँ से आपको ये देख लेना है कि कौन सी वॉइस यहाँ पर कम है, ज़्यादा है या कैसे है, आपको वो सेट कर देना है अच्छे से। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखेगा वाइब्रेशन और रिंगटोन मिलेगा, ये आपका ऑन है तो इसको ऑफ कर दीजिएगा और वाइब्रेट एंड साइलेंट ये भी आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद एडवांस सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपको वॉल्यूम बटन फंक्शन दिखेगा, आपको यहाँ पर मीडियम वॉल्यूम पर रखना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। अब दोस्तों, बैक आने के बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का पावर बटन अब दोस्तों बैक आने के बाद आपको क्या करना है, आपको अच्छे से एक चीज़ को चेक करना है। जो यहाँ पर रिंगटोन है, ये वाला रिंगटोन को हमेशा आपको 50 से 60-70 तक रखना है और इसको जो है मीडिया आपका दिखेगा कितना है, आपको इसको जो है हाई कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखें नोटिफिकेशन जो साउंड है, इससे आपका कोई भी लेना देना नहीं है। फिर यहाँ पर हैटिक्स एंड उसके बाद दोस्तों, यहाँ पर जैसे ये आप लोग सारी सेटिंग कर लेते हो, फिर यहाँ से आपको बैक आना है और बैक आने के बाद सिंपल सा आपको एक छोटा सा काम और करना होगा। पहले आपको ये टेस्ट कर लेना है कि अब आपके मोबाइल में वॉइस आ रहा है या फिर नहीं। अगर दोस्तों अभी भी आपके मोबाइल में वॉइस नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का जो पावर बटन होता है इसको आपको प्रेस करना है और उसके बाद अगर आपके मोबाइल में रिस्टार्ट बटन का ऑप्शन मिलता है, रिस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है तो आपको इस पर क्लिक करना है। नहीं तो आपको अपने मोबाइल को पावर ऑफ कर देना है और आपको जो है सिंपल सा 1 मिनट बाद जो है अपने मोबाइल को फिर से ऑन करना है। जैसे ही आप लोग अपने मोबाइल को ऑन करोगे तो आपके मोबाइल का जो ये प्रॉब्लम होता है वॉइस वाला, वो सही हो जाएगा और आपके मोबाइल में जो आवाज़ है, वॉल्यूम है, अच्छी खासी आने लगेगी और जैसे पहले चलता था वैसे चलने लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।